दोस्तों एक बार एक कछुआ सड़क पार कर रहा था। तभी उधर से एक बहुत तेज चलती हुई ट्रक आई और उस कछुए को घायल कर दिया। ये सब होते हुए एक बिल्ली ने उसे देख लिया और वो दौड़ते वहाँ आई। उस बिल्ली को कछुए पे दया आ गई और उसे वो अपने घर पीठ पे बिठा के ले जाने लगी और वो अपने घर उसके ले आई और उसकी मलहम पट्टी की और उसे खाने को दिया और उसे ले गई और उसे समुद्र में छोड़ दी। इस बिल्ली के लिए एक लायक तो बनता है दोस्तों।